विश्वास के साथ मैं मंजू तिवारी एक न्यू वीडियो के साथ फिर आप लोगों के बीच आ गई हूँ। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक शेयर करना। जो भी भाई बहन चैनल पर न्यू आते हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सो हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब ठीक ही होंगे। तो हमारे चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सच में हमें इतना ज़्यादा प्यार करने के लिए, इतना ज़्यादा सहयोग करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप सब अपना प्यार और विश्वास ऐसे ही बनाए रखेंगे। देखिए अभी मैं बिल्कुल भी तैयार नहीं हूँ, बस दौड़ भाग के कभी किचन में जाती हूँ तो कभी अंदर आती हूँ कमरे में। यहाँ पर देखिए मैं अपने कमरे में आई हूँ, थोड़ा सा तैयार होने के लिए। मुझे जाना है बलगम का जांच करवाने अपना, और क्या कैसे कुछ होगा, क्या रिपोर्ट आती है क्या नहीं है, तो सारा सब कुछ हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। और प्लीज़ आप लोग बने रहिएगा। लाइट नहीं है हमारे कमरे में इस टाइम। और देखिए हमारी यहाँ पर कबाड़ वाली अलमारी पड़ी हुई है, 24 साल पुरानी है लगभग। हमारे पिताजी ने दिया हुआ था जो है। तो जब मैं पुराने घर में रहती थी ना, वहाँ ये चीज़ बारिश की वजह से काफ़ी हद तक ख़राब हो गई। नहीं तो कहीं अगर सुरक्षित जगह होती तो नहीं ख़राब हो सकती थी, लेकिन ख़राब हो ही गई है। बस ऐसे तैसे अपना काम चला रहे हैं किसी तरीके से, बस ज़िंदगी चल रही है ये समझिए। यहाँ पर यही उम्मीद लेकर आए हैं कि आप लोग अपना सहयोग बनाएंगे तो मैं भी किसी काबिल बन सकती हूँ। लेकिन बस ज़रूरत है तो आप लोगों के प्यार और सपोर्ट की। यहाँ पर बिल्कुल भी आप लोगों को कुछ दिखाई नहीं दे रहा होगा, अंधेरा है मतलब। और देखिए बिटिया रानी अभी जो है मोबाइल का लाइट ऑन किया हुआ है इन्होंने, थोड़ा सा क्लीन दिख रहा है। मैं अपना जो भी कागज़ है अपना है, बिट्टू का है, क्योंकि अभी तक का सारा सब कुछ साथ में ही चल रहा है अब मेरा और इनका। तो मैं तो अपना आते जाते रहती हूँ, लेकिन इनकी प्रॉब्लम जब बढ़ी तो मैंने अपने आप को पीछे कर दिया था। फिर भी वहाँ दिखाया तो दवा हमारी भी चल रही है। तो बोले कि अब इन सबसे कुछ नहीं, अब आपको बलगम का जाँच करवाना है। वही हम जा रहे हैं जांच करवाने के लिए। तो इस बार जो है बिटिया को भी साथ ले जा रहे हैं। सोच रहे हैं कि आखिरी बार एक बार और दिखा दें, उसके बाद दवा जो भी होगी लाते रहेंगे। 1 से सवा महीने तक, लगभग 1 महीना बोले ही हैं दवा चलाने के लिए। यहाँ पर मैं सब कुछ बैग में रख रही हूँ। मुझे पानी की बहुत आवश्यकता होती है ले जाने के लिए। देखिए एक बिस्किट रख रहे हैं, अगर नहीं कुछ है तो कम से कम पानी को प्यास लगती है तो उनको भी पानी पिला देंगे और ख़ुद भी पी लेंगे। तो बस यहाँ पर मैं हो गई हूँ तैयार और अब मुझको जाना है। तो देखिए यहाँ पर मैं आई हूँ इनके यहाँ। पहले तो मुझे एक्सरे करवाना है डिजिटल, और नहीं यार जो मैंने बलगम के लिए बोला ना, तो वो तो दूसरे वीडियो में आएगा। बलगम मैं दूसरी बार गई हूँ जांच करवाने, मुझे याद नहीं रहा बोलते टाइम। यहाँ पर मैं डिजिटल एक्सरे दोबारा करवा रही हूँ, और यह एक्सरे ले जाके डॉक्टर साहब को दिखाऊँगी। तो क्या कुछ कैसे बताते हैं, सब कुछ करना है। और हमारे दामाद जी, इन दीदी के दामाद ने बोला है कि रिपोर्ट कागज़ वाली हमारे पास भेजना मौसी, तो जब जैसा रहेगा हम आपको बताएंगे। तो बस वही यहाँ पर से रिपोर्ट करवाना है, उसके बाद हम जाएंगे सीधा डॉक्टर के पास, डॉक्टर के दिखाएंगे। यहाँ पर बैठी हूँ मैं, मैम से बातचीत हमारी हो रही है। बाकी देखिए इनका पैथोलॉजी है, सारी चीज़ें की जाँच यहाँ पर होती है, तो सब लोग आते जाते रहते हैं। मैं देखी किसी का फ़ोन, क्या इनके पापा का साथ फ़ोन आया था कि पहुंच गए कि नहीं लम्बुआ, तो बस उन्हीं से बात कर रही हूँ। अंदर केबिन में बैठी हूँ मैं, और बिटिया रानी बाहर सीट पर बैठी हुई हैं। यहाँ पर जांच अच्छे से हो जाती है। देखिए इतनी ज़ोरों की बारिश, इतना परेशानी। रास्ते में जब मैं रिटर्न आ रही तो मैं किसी को बुला नहीं पाई घर से, और जब घर थोड़ी दूर रह गया तो देखिए यहाँ पर जो है बारिश बहुत ज़ोरों की होने लगी। कुछ लोग और बैठे थे जो कि जा रहे थे चादा साइड में अपने घर, ये देखिए। तो बस यहीं हम भी रुक गए हैं, और इसके बाद बारिश थम जाएगी तो हम भी घर अपने चलेंगे। घर चलने के बाद सारा सब कुछ आपको दिखाएंगे कि क्या डॉक्टर साहब ने बोला और क्या निकला है एक्सरे में हमारे। तो प्लीज़ यार आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और ये सब चीज़ें मैं आप लोगों को इसलिए दिखाती हूँ कि कुछ हमारे भाई हैं, कुछ हमारी बहन हैं जो कि गांव से बहुत ज़्यादा दूर हैं। इन सब चीज़ों को देखने के लिए तरस जाते हैं, अपने गांव की चीज़ें जो है। इसके लिए मैं थोड़ा थोड़ा बाहर का भी शूट कर लेती हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए। तो चलिए फिर बने रहिएगा हमारे साथ, मिलते हैं आप लोगों से अपने घर पर। गुड मॉर्निंग एवरीवन। मैंने सोचा सुबह की चाय के साथ ब्लॉग का एंड कर देते हैं। देखिए चाय रखने जा रहे हैं, जो कि कैमरे से नहीं दिखा सकते हैं। और यहाँ पर दलिया की पत्ती है आप लोगों को।
इसमें डाल दें चाय की पत्ती और शक्कर। तो जो सामान लाए हैं वो दिखा दें आप लोगों को, जो डॉक्टर ने हमको बोला है वो बता दें आप लोगों को। एकदम बदली, बहुत मौसम बहुत खराब हो गया है हमारे यहाँ का। बाद में कभी नहीं किए हैं, खुला हुआ है। तो सबसे पहले दिखा देते हैं, ये एक्सरे है और इसका रिपोर्ट आया हुआ है, मतलब इसमें वही इन्फेक्शन वही कब दिखा रहा है। तो डॉक्टर ने जो है दोबारा करवाया है, उन्होंने बोला है बलगम का इलाज करवाना है। बाकी में लेके जाना था, इसके लिए नहीं हो पाया। ये वाले डिब्बे दिए हुए हैं, देखो क्या होता है। प्रॉब्लम तो बोलते हैं हमारे लिए, कर भी क्या करते हैं। ये दोनों बच्चों की रफ काफी लेके आए थे। 2 पैकेट लाते हैं, 3-4 दिन में लोग ख़त्म कर देते हैं। नीली काली कलम लगती है लिखने को ही लोगों को। ये सब्जी है, इसमें बैगन और टमाटर, चुकंदर यही लेके आते हैं। आप लोग सोचते हैं बैगन अक्सर लाते हैं, तो सिर्फ बैगन हमारी अम्मा जी को पसंद है। अच्छी सब्जियाँ तो बाजार से अपने हिसाब से सब्जियाँ लेते हैं। जब मैं जाती हूँ तो अपने हिसाब से सब्जी लेके आती हूँ। और टमाटर और चुकंदर लाए मुझे सलाद खाने के लिए। अदरक है, ये देखिए, ये देखिए चुकंदर, अदरक, टमाटर, बैगन यही सब्जी लेके आई है। इसकी वजह से हमारी तबीयत खराब रहती है। जब मैं गर्म पानी का गरारा वगैरह कर लेती हूँ ना तो सही हो जाता है। एक दवा है उसके लिए, हम दवा नहीं लिए, खुराक नहीं होंगे। जब जाँच करवाना उसके बाद ही दवा लें। ये देखिए आधा किलो अनार लाए हैं, इस बार अनार लेके आए हैं। अगली बार से भी लाए थे ना, इसको अनार ज़्यादा बेटर रहेगा खाने के लिए। एक गुड़ है, खोल के दिखा दें आपको, नहीं तो वो लोग ठीक दिखाएंगे क्या था क्या नहीं था पानी के लिए। गुड़ खाने के लिए वो लोग खून कम है ना, उसके लिए गुड़ खिलाया जाता है। ये देखिए, ये भी 50 रुपये किलो की रेंज में है। ये भुजा चना है, और ये है क्या बोलते हैं इसको, दाल है, मूंग दाल 30 मिनट में आते हैं। दूध डाल दें, क्योंकि सुबह शाम का दूध रहता है, फटने का डर रहता है जी, अदरक वगैरह डालने पर। देखिए दूसरा पैकेट लाए हैं दलिया का, पतंजलि का है। ये 2 पैकेट लाए हैं मीठा मेहंदी। ये साबुन लाए हैं, जिनमें है 4 रहता है ना, तो इसमें 1 फ्री आ जाता है। नहीं तो वैसे हो तो किलो में आपको पता है कितने रेंज में आता है। ये बिस्किट है जीरा क्रंच का। तो बस ये सब सामान था, हमने अपनी दवा ली नहीं। हमको जो है बलगम का जाँच करवाना है, और बलगम का जांच हो जाएगा तो उसमें क्लियर हो जाएगा क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं। कम से कम 2-2.5-3 महीने में इस प्रॉब्लम से जूझ रही हूँ। चलिए फिर ब्लॉग का एंड कर देती हूँ। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आ जाए यार तो लाइक शेयर करना है। प्लीज़ यार मेरी हेल्प करिए, मुझे भी आगे बढ़ना है और अपनी खुद की मदद करनी है। लोगों की मदद जो मैं कर पाऊँगी वो भी करूँगी। तो मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में जो है, तब तक के लिए बाय। इसमें कंडीशन क्रिटिकल है, पता नहीं क्या हो गया हमको, तो हम बहुत परेशान हैं कि बच्चे भी हमारे बीमार पड़ गए। अम्मा को भी शायद सर्दी जुकाम, बाबू को भी है, सुहानी को भी तो प्रॉब्लम थी, सर्दी जुकाम भी हो गया है। तो चलिए गुड मॉर्निंग और आप सबका दिन शुभ हो। उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक शेयर कर देना। जो भी भाई बहन चैनल पर न्यू आते हैं प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थोड़ा दबी आवाज़ में बात करें क्योंकि पिताजी देखिए आवाज़ कैसी आती है। बाय।